आखिर में दोस्तों इस कुत्ते की जगह अगर ये काम लोग करने लग जाए तो कितना अच्छा होगा ना, और कितनी साफ सफाई रहने लग जाएगी। दोस्तों ये कुत्ता इस लड़की के साथ पार्क में घूमने आया होता है, लेकिन ये लड़की कॉल पर बात करने की वजह से कुत्ता अकेला पड़ जाता है और कुत्ता सोचता है कि कुछ किया जाए। तभी यहाँ पर ये कैन और प्लास्टिक की बोतल को इकट्ठी करने लग जाता है। और दोस्तों आखिर में ये करना क्या चाहता है उसे देखने से पहले प्लीज वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब तो बनता है ना। और दोस्तों उसके बाद में ये कुत्ता सारी केनों को इकट्ठा कर देता है, लेकिन दोस्तों उसके बाद में ये कमीना आदमी आता है और दोस्तों कुत्ते की इकट्ठी हुई बोतलों को लात मारकर फेंक देता है। और उसके बाद में जब कुत्ता देखता है ना तो उसको काफी इमोशनल सा महसूस होता है। आखिर में इस आदमी ने इस कुत्ते के साथ सही नहीं किया और उसके बाद में यहाँ पर बैठकर ये कुत्ता रोने लग जाता है। तभी यहाँ पर ये लड़की आती है और इसे समझाकर अपने घर पर ले जाती है। आखिर में दोस्तों इस कुत्ते के लिए एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब तो बनता है ना।